अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड माय न्यू व्लॉग। यहाँ पर जी मेरी मम्मा चावल साफ़ कर रही थी। इफ्तारी की तैयारी शुरू हो चुकी थी ताकि आसानी से टाइम पर सारी चीज़ें बना सकें। अभी 2-2.5 घंटे बाकी हैं, लेकिन 2-2.5 घंटे काम करते वक्त पता नहीं चलता किधर जाते हैं। यहाँ पर मेरी भतीजी अपने पेपर्स की तैयारी कर रही है और यहाँ पर मेरी छोटी भतीजी सोई हुई है और ये रूम खाली है फ़िलहाल और लाइट इसकी ऑफ़ है। हम लोग ये ज़्यादातर इफ्तार के टाइम यूज़ करते हैं या नमाज़ वगैरह पढ़ने के लिए, अदरवाइज़ ये रूम बंद रहता है ज़्यादा। तो यहाँ पर जी मैं फ्रीज़र में से निकाल रही थी स्टोर की हुई सब्जियों में से मटर, जो कि हम लोगों ने चावलों में डालने हैं। मटरों वाले चावल बन रहे हैं। स्टोर की सब्ज़ी की सबसे बड़ी बात और अच्छी यही है कि आपको सब्ज़ी दोबारा से छीलनी नहीं पड़ती। अब जैसे मटर है, मटर अब छीलने नहीं पड़ेंगे। स्टोर किए हुए जितनी ज़रूरत है उतने लेंगे, यूज़ करेंगे और बाकी के दोबारा फ्रीज़र में रख देंगे। ये कोई 3 से 4 बार हम लोग स्टोर कर चुके हैं। ये मटर हम लोगों ने 3-4 बार लिए हैं, क्योंकि हर चीज़ में मटर यूज़ हम लोग करते हैं। जैसे कि चावल हो गए, रोल हो गए, मैक्रोनी हो गई, हर चीज़ में मटर यूज़ होते हैं। तो इसीलिए हम लोग 3-4 बार स्टोर कर चुके हैं। और यहाँ पर जी मैं चुकंदर निकाल के रख रही थी जूस के लिए। जूस आज मैं अफ्तारी में साथ ही बनाने वाली हूँ। अदरवाइज़ मैं ज़्यादातर अफ्तारी के बाद, चाय पीने के बाद बनाती हूँ। थोड़ा लेट हम लोग पीते हैं। और यहाँ पर जी मैंने भी साथ में काम करवाना शुरू कर दिया था, क्योंकि टाइम बहुत कम था और सारे काम करने होते हैं। और जब सारा काम किचन का हो तो थोड़ी मुश्किल हो जाती है। यहाँ पर जी मैं आलू छील रही थी चिप्सों के लिए और पकौड़ों के लिए। तो फिर मेरी मम्मा ने कहा कि सिर्फ चिप्सों के लिए आलू छील लो, पकौड़ों के लिए छीलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज पकौड़े नहीं बनेंगे, तो इसलिए सिर्फ चिप्स ही बना लो। तो इसीलिए यहाँ पे सिर्फ चिप्सों के लिए कर रही हूँ। पकौड़े ज़्यादातर मेरी मम्मा को ही पसंद है, बाकी कोई इतने खास खाता नहीं है। तो इसलिए यहाँ पे सिर्फ चिप्सों के लिए आज जो है आलू छील रही हूँ मैं। साथ में चावल वगैरह होंगे, फ्रूट चाट होगी, जूस वगैरह होगा, तो काफ़ी कुछ चीज़ें हो जाएंगी। तो इसलिए मम्मा ने बोला कि आज पकौड़े रहने दो। काम जितने मर्ज़ी लोग लगे हुए, ख़त्म होने का नाम ही नहीं लेता। लास्ट टाइम तक बामुश्किल हम लोग सब मिल के काम करें, तब जाकर तो अफ्तारी की तैयारी हो पाती है। अच्छा, कुछ लोग उबले हुए आलू यूज़ करते हैं पकौड़ों में, और लेकिन हम लोग उबले हुए नहीं, कच्चे आलू यूज़ करते हैं। आप देख सकते हैं मैं कितने मोटे मोटे स्लाइसेस काटती हूँ। हम लोग पकौड़ों के लिए भी हम लोग ना ऐसे ही आलू कट करते हैं, मोटे मोटे स्लाइसेस में, लेकिन थोड़े छोटे स्लाइसेस होते हैं। ये ज़रा लंबे हैं क्योंकि ये फ्राइज़ बनने हैं, तो इसलिए इसी तरह लंबे कट करें तो पकौड़ों के लिए जो छोटे स्लाइसेस यूज़ करते हैं। उबले हुए आलू जो हैं वो लोग नरम पकौड़ों के लिए यूज़ करते हैं। उबले हुए आलूओं से जो पकौड़े बनते हैं वो ज़्यादातर उन लोगों के लिए होते हैं जिन लोगों के दांत वगैरह नहीं होते हैं या खाए नहीं जाते हैं, तो वो लोग खाना पसंद करते हैं। या वैसे भी कई लोगों को उबले हुए आलूओं के पकौड़े बहुत पसंद होते हैं, तो लोग बनाते हैं घर में। और यहाँ पर जी मेरी मम्मा ने भी चावल बनाने शुरू कर दिए थे। तड़का रख दिया था आंच पे, ताकि टाइम पे सब कुछ रेडी हो जाए। मेरी मम्मा ही ज़्यादा चावल बनाती हैं। और यहाँ पर जी मैं आलू वॉश कर रही थी, जो कि चिप्सों के लिए थे, ताकि अच्छी तरह से इन्हें वॉश करके रख सको, ड्राई हो, तो उसके बाद जी इनके फ्राइज़ बनेंगे। तो इसलिए इन्हें पहले वॉश करके ड्राई होने के लिए रख रही हूँ। और यहाँ पे जी मैंने फ्रूट चाट बनाना शुरू कर दी थी। केला अंदर से तो ठीक ही था, लेकिन बाहर से इसके छिलके बहुत ख़राब हो गए थे। यहाँ से इसी तरह का मिल रहा था, तो फिर हम लोगों ने ये ले लिया। यहाँ पर फ्रूट बहुत कम मिल रहा है और इतना महंगा ये लोग फ्रूट दे रहे हैं ना, इस वजह से जो दुकान वाले वो ला भी नहीं रहे हैं। कहते हैं इतना महंगा फ्रूट होता है, कौन लाए और कौन बेचे यहाँ पर। तो हमें फिर जैसा मिला वैसा केला ले लिया। बाकी फ्रूट तो अच्छा था। खैर ये माल्टे तो मम्मा सिस्टर को छोड़ने गई थी, तो वापसी पे लेके आई थी 3-4 दर्जन, तो वो अभी तक हमारे चल रहे हैं, क्योंकि हम लोग फ्रूट चाट में यूज़ कर रहे हैं। वैसे तो कोई इतने खाता नहीं है। जब आए थे उसी दिन लिया था और उसके बाद सबका रोज़ा होता है, तो दिन में कौन खाएगा। तो माल्टा इस तरह से कटिंग करना मुझे मेरी बहन ने बताया था, किस तरह से कटिंग करो आसानी से हो जाएगा। कहाँ एक एक स्लाइस पकड़ के तुम कटिंग करती हो, और इस तरह से बीच भी आसानी से निकल जाएंगे। तो फिर मैंने इसी तरह कटिंग करनी शुरू कर दी। फ्रूट चाट मैंने पहले भी बताया था मेरी सिस्टर को ज़्यादा पसंद है। हमें कुछ इतना कोई नहीं मसला होता कि चाट ही खानी है ज़रूरी। हम लोग सिर्फ फ्रूट भी खा लेते हैं, पहले ऐसे ही करते रहे, लेकिन फ्रूट को इतना खाता नहीं है। तो ये है कि चाट के साथ थोड़ा मज़ा भी एक अलग लेवल का हो जाता है। इसमें जो शीरा बनता है उसका तो टेस्ट ही अलग हो जाता है। तो सबसे बेस्ट तरीका है कि अगर आप फ्रूट का आपको खाना पसंद नहीं है तो आप चाट बना लो, फ्रूट चाट बना लो। हर फ्रूट इसमें डाल सकते हो आप। तो ये भी होता है कि अगर कोई फ्रूट जो है फीका है तो उसका भी टेस्ट अच्छा हो जाता है, क्योंकि आपने चीनी डाली होती है, उसका शीरा बना होता है, तो वो चाट का टेस्ट ही अलग हो जाता है। आप लोग ट्राई ज़रूर करें, आप लोगों को ये चाट बहुत ज़बरदस्त लगेगी। बहुत ज़्यादा लोग इस तरह से बनाते हैं। मैं ये नहीं कह रही मैं ही सिर्फ बनाती हूँ, बहुत ज़्यादा लोग इस तरह से चाट बनाते हैं। मैंने भी किसी से देख कर ये सीखी थी। और ये यहाँ पर जी
हम लोग साथ में खरबूजा भी इसमें डाल रहे हैं। खरबूजा ज़्यादातर मीठा नहीं होता है, बहुत कम मीठा आता है, तो जो खरबूजा होता है वो भी कटिंग कर लेते हैं इसी में। तो सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि इसका भी जो फीकापन है ना वो ख़त्म हो जाता है। शुगर जो डाली होती है उसका शीरा बनता है, उस वजह से ये भी मीठा हो जाता है, पता ही नहीं चलता है। और इतना ज़बरदस्त जायका आता है ना इन सारी चीज़ों की जब चाट बनती है। तो यहाँ पर जी मेरी मम्मा चावल तकरीबन बन गए थे, पानी में डाल रही थी ताकि जल्दी जल्दी काम हो सके। और यहाँ पर साथ में मैं फ्रूट चाट बना रही थी। हम दोनों माँ बेटी मिलकर जितना तेज़ हो सके उतना हाथ चला रही थी। जितना मर्ज़ी कर लो, जितना मर्ज़ी आपके पास टाइम हो, लेकिन फिर भी आप बहुत मुश्किल से लास्ट मिनट तक अपनी सारी चीज़ें तैयार कर पाते हो। और साथ में हमारे यहाँ बच्चे भी हेल्प कर रहे होते हैं किचन में से बर्तन वगैरह उठा कर रूम में रखने के लिए। और यहाँ पर ये फ्रूट चाट बन चुकी थी। जो 3-4 स्लाइसेस मैंने खरबूजे के रखे हैं वो मैंने अपने अब्बू के लिए रखे हैं। मेरे अब्बू को पसंद है खरबूजा, वो ज़्यादातर खरबूजा खाना पसंद करते हैं। सारी चाट उनसे नहीं खाई जाती है तो वो बोलते हैं कि मेरे लिए खरबूजे के 2-3 स्लाइसेस रख दिया कर, तो उनके लिए रखे। और यहाँ पर ये फ्रूट चाट के ऊपर मैंने चीनी डाली थी शीरे के लिए, ताकि आधे घंटे में ये सारी चीनी जो है शीरे में बदल जाए। और साथ में मैंने चाट मसाला भी डाल दिया था। चाट मसाला भी साथ में डालना होता है ताकि उसका जो टेस्ट है वो उसके साथ मिक्स हो शीरे के साथ, और सारा वो शीरा जो है वो फ्रूट के अंदर जज्ब हो, जितना भी फिर शीरा होता है वो सारा मिक्स हो जाता है फ्रूट के साथ, तो इसका एक अलग ही टेस्ट बन जाता है। यहाँ पे जी चाट के अंदर शीरे के लिए चीनी और चाट मसाला डाल दिया था मैंने। ये हमारे चाट की ये लुक है, लेकिन जब इसका शीरा बनेगा तो मैं तब भी आपको दिखाऊंगी। और यहाँ पर साथ में जी मैं बना रही हूँ जूस के लिए मैंने यहाँ पे मशीन वगैरह हम लोग कैबिन में रख देते हैं, कैबिनेट में बाहर नहीं रखते हैं क्योंकि मक्खियाँ बहुत ज़्यादा होती हैं। और वैसे भी शेल्फ़ पे इतनी ज़्यादा चीज़ें पड़ी रही हैं तो वैसे ही बंदा बेजार हो जाता है देख देख के इतने ज़्यादा बर्तन खिलरे पड़े हैं। तो हम लोग ज़्यादा बर्तन शेल्फ़ पे नहीं रखते हैं, कैबिनेट में ही रख देते हैं। तो ये मशीन भी कैबिनेट में ही रखी हुई थी। यहाँ पर जी मैं सारे फ्रूट्स डाल रही थी, सब्जियाँ डाल रही थी, जो डाल के मुझे जो है जूस बनाना था। आज ज़रा ना जो पालक थी वो स्किप किया क्योंकि पालक नहीं थी, तो इसलिए बाकी के सारे फ्रूट्स यूज़ किए हैं सिवाय पालक के। पालक जो है वो सब्ज़ी है तो वो ज़रा स्किप की है। यहाँ पे मैं 1.5 कप पानी डाल रही हूँ और इसी में सारा जूस बनेगा और ये बहुत ज़बरदस्त बनता है। मैं 3 कप ही सिर्फ बना रही हूँ अपने लिए, अपनी बहन के लिए, अपनी मम्मा के लिए। हम तीनों ही सिर्फ पियेंगे और कोई नहीं पीता है ये जूस। यहाँ मेरे अब्बू कभी कभी पी लेते हैं, तो हम 3-4 लोग ही पीते हैं। तो ये आसानी से इतना बन जाएगा। इसमें बाद में थोड़ा सा पानी मिक्स कर लूँगी क्योंकि सारी चीज़ें मैंने काफ़ी अच्छी मिकदार में ऐड की हैं, तो जग की वजह से मैंने कम पानी डाला है क्योंकि अगर मैं ज़्यादा डालती तो वो बाहर गिरना था। तो ये जूस जी बन के तकरीबन रेडी हो चुका है हमारा, आप देख सकते हैं। मैंने इसमें चीनी नहीं डालनी है, तो ये मैं जी काला नमक इसमें डाला है। हाफ़ लेमन इसमें ऐड किया है। लेमन आप डालोगे ना शिकंजमी का टेस्ट देगा ये। खैर कुछ लोग कहते हैं माल्टा डाले तो लेमन की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर लेमन भी डालो तो शिकंजमी का टेस्ट आता है इससे, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त होता है। तो मैंने ये जो लेमन जिसके साथ स्क्वीज़ करते हैं इसी के साथ किया, लेकिन मुझे कुछ ख़ास इसका पसंद नहीं आया, तो आज के बाद तो मैंने सोचा मैं ये यूज़ ही नहीं करूँगी, हाथ से ही करूँगी। तो यहाँ पर जी आप देख सकते हैं चावल भी पक गए थे तकरीबन, आप प्लेटिंग करनी थी। यहाँ पे मेरी मम्मा चिप्स निकाल रही थी, चिप्स तकरीबन रेडी हो गए थे और साथ साथ में वो जो रह गए थे बना रही थी। और ये इफ्तारी बनाते वक्त ये हालत हो जाती है किचन की, यहाँ पे सारी चीज़ें लग चुकी थी क्योंकि इफ्तारी का टाइम हो गया था, तकरीबन 10 से 15 मिनट रह गए थे। तो हर चीज़ टाइम पे लगा रही थी ताकि आराम से बैठ के दुआ वगैरह मांग सकें। और ये जी इफ्तारी के बाद की ये हालत है किचन की, सारे बर्तन वगैरह इतने वॉश करने वाले पड़े हुए हैं, सारे किचन में गंद मचा हुआ है। और यहाँ पर जी अब बारी है बर्तनों को वॉश करने की। मैं बर्तन वॉश कर रही हूँ, साथ साथ बर्तन जितनी जल्दी वॉश करके रख लेना ये होता है आसानी हो जाती है। आपने चाय वगैरह बनानी है, मैं साथ में नमाज़ पढ़ने के साथ ही बर्तन वॉश करने शुरू कर देती हूँ ताकि जितना भी वो खलारा पड़ा हुआ है वो सारा समेट सकूँ टाइम पे, क्योंकि बाद में चाय बनानी होती है। अगर बर्तन वॉश करने वाले पड़े हो तो किचन में जाने का दिल ही नहीं करता, इस तरह बंदा बेजार हो जाता है इतना देख के। तो इसीलिए बर्तन साथ साथ में मैं वॉश करी। पहले भी हम लोग इफ्तारी से पहले साथ में वॉश कर देते तो इतने ज़्यादा बर्तन नहीं होते। आज पहले वॉश नहीं किए तो ये इफ्तारी के बाद ये हाल पड़ा हुआ है, वरना ये जो जूस वगैरह वाले और आधे बर्तन जो है ना जो पहले वॉश किए होते तो अभी इतना गंद नहीं होना था। खैर वॉश तो करने ही थे क्योंकि अभी चाय वगैरह बनानी है, तो इसके बाद जो है फिर सहरी टाइम भी उठना होता है। तो अगर शाम को सारे काम समेट लो, बर्तन वगैरह वॉश करके इन्हें साफ़ करके रख दो, तो फिर ये होता है कि सहरी टाइम में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प होती है। अगर आपके बर्तन वॉश हैं आप आसानी से हर चीज़ बनाओ, खाओ पियो, कोई मसला नहीं होता। और यहाँ पर जी तकरीबन मेरे बर्तन ख़त्म हो गए थे। बहुत ज़्यादा बर्तन हो जाते हैं जिस दिन आप इफ्तारी में काम करते वक्त साथ साथ में बर्तन वॉश ना करो, बहुत ज़्यादा खलारा पड़ जाता है और बाद में समेटना उतना मुश्किल होता है। अभी मुझे इतना टाइम लगा नहीं, आप खड़े हो गए, मैं थक गई थी। एक तो बंदे में सारा दिन भूखे रहने की वजह से इतनी जान नहीं होती, ऊपर से इस वक्त जो काम होता है वो बंदे की बैंड बजा देते हैं।
बर्तन मैंने वॉश कर लिए थे। उसके बाद जी सारी बारी आई शेल्फ़ को सफाई करने की, और साथ में मैंने देखा जी जिसमें चिप्स और पकौड़े बनते हैं वो कढ़ाई भी काफ़ी ख़राब हो गई है। तो मैंने सोचा इससे भी आज जो है एक बार रगड़ा लगा ही लिया जाए, इसे भी साफ़ कर ही लिया जाए। तो इसके लिए इसका जितना ऑयल था वो मैंने सारा छन्नी के साथ छान के एक बर्तन में डाल दिया, ताकि जो ऑयल है वो ज़ाया ना और वापस यूज़ हो सके। तो अब मैंने इस कढ़ाई को जी एक रगड़ा लगाना है अच्छी तरह से, ताकि ये साफ़ हो। आप देख सकते हैं जैसे जैसे मैंने शेल्फ़ साफ़ करनी शुरू किया, पीछे बर्तन बोल रहे थे कि हम अभी बाकी हैं, बहन तुम कहाँ चली, इधर देख तेरा हीरो इधर है। तो मेरे साथ तो वो वाला सीन हो गया, पलट तेरा हीरो इधर है वाला। तो यहाँ पर जी यहाँ सारे मैं बर्तन वॉश कर रही थी, क्योंकि अभी कढ़ाई रह गई थी। तो इसे थोड़ा मुश्किल था वॉश करना, बहुत मुश्किल से वॉश हो रही थी, काफ़ी ज़ोर लग रहा था इसे वॉश करने के, काफ़ी रगड़ना पड़ रहा था। वीडियो मैंने फास्ट किया इसलिए इतना ज़्यादा पता नहीं चल रहा होगा, लेकिन काफ़ी ज़्यादा जो है फोर्स लगा के मैंने इसे वॉश किया। तो ये हो तो गई थी, लेकिन बिल्कुल साफ़ नहीं होती हैं। आप जब ऑयल वगैरह के लिए यूज़ करते हैं, पकौड़े वगैरह बनाने के लिए, चिप्स वगैरह बनाने के लिए, या कोई भी चीज़ फ्राई करने के लिए इस तरह की कढ़ाई वगैरह यूज़ करते हैं, तो इतनी आसानी से वो वॉश नहीं होती हैं, उसके अंदर ये दाग वगैरह रह ही जाते हैं। खैर इस लायक तो हो ही गई थी कि दोबारा से इसमें सारी फ्राई करने वाली चीज़ें फ्राई की जा सकें, साफ़ हो गई थी इतनी। तो बाकी यहाँ पे मैंने सिंक को भी वॉश करना शुरू किया और शेल्फ़ को भी, ताकि यहाँ से सारा गंद ख़त्म हो और सारा काम समेट कर मैं फिर आराम कर सकूँ। फिर क्योंकि जो है ईशा की अज़ान हो जानी है और फिर नमाज़ पढ़नी है, तराबियाँ पढ़नी है, और अभी चाय भी मैंने बनानी थी। तो काम बहुत ज़्यादा था। यहाँ देख सकते हैं आप, मैंने सारे बर्तन वॉश करके रख लिए थे, सारी चीज़ें समेट दी थी। अब जी बारी थी ये जूसर मशीन की, इसे भी उठा के रखना था ऊपर कैबिनेट में, ताकि यहाँ से उठा के साइड पे कर सकूँ, ज़्यादा बर्तन भी ना रहे और ऊपर मक्खियों से भी बच जाए ना। वाइट मशीन है तो सारे ख़राब कर देती हैं मक्खियाँ। और यहाँ पर जी मैं साथ साथ में शेल्फ़ की भी सफाई कर रही थी, ताकि जो थोड़ा बहुत गंद रह गया वो भी साफ़ हो। ये आप देख सकते हैं किचन की हालत पहले में और अब में कितना फ़र्क है। यहाँ पर जी मैं साथ में चाय रखने लगी थी, तो मुझे याद आया कि मैंने किचन की आपकी हालत तो आपको दिखाई नहीं। तो यहाँ पर जी साथ में मैं यहाँ नीचे वाइपर लगा रही हूँ। शेल्फ़ का जो पानी है वो थोड़ा बहुत नीचे गिरता है जब बर्तन वॉश करते हैं। तो ये वो था जो पानी तो किचन में थोड़ा बहुत गीला हो गया था फर्श, तो ये मैं साइड पे कर थी। चाट हम लोग खा रहे थे, मुझे एकदम से याद आया कि मैंने तो इसका शीरा आप लोगों को दिखाना था। तो ये है जी इसका शीरा, इस तरह का बनता है। और यहाँ पे साथ में मैंने चाय बना रही थी, वो मैं सबको दे रही थी। वीडियो अच्छी लगे लाइक शेयर और कमेंट्स कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को अपने प्यार के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।